नमस्कार दोस्तों, आपका हार्दिक स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। मैं इस यूट्यूब चैनल पर सरकारी अस्पताल से दी जाने वाली प्रत्येक निःशुल्क सुविधाएं, चाहे वह आयुर्वेदिक हों, चाहे होम्योपैथिक या एलोपैथिक हों, उन सभी दवाओं के बारे में इस चैनल पर मैं वीडियो अपलोड करता रहता हूं कि आप उन्हें किस प्रकार प्राप्त कर सकते हैं और आप उनका किस प्रकार उपयोग कर सकते हैं। आज है आयुर्वेदिक विभाग से मिली हुई शीतोपराधी चूर्ण। इसका आप किस प्रकार यूज़ कर सकते हैं और किन किन समस्याओं में इसका यूज़ कर सकते हैं, उसकी संपूर्ण जानकारी मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको दूंगा। तो यह है शीतोपराधी चूर्ण। शीतोपराधी चूर्ण का उपयोग आपको यदि खांसी की समस्या है, पुरानी से पुरानी खांसी की समस्याएं है और आपको जुकाम बना रहता है और आपके छाती में, हाथ पैरों में जलन रहती है और साथ ही आपकी पाचन क्रिया ठीक नहीं है, तो आप शीतोपराधी चूर्ण का उपयोग कर सकते हैं। इसका आपको बहुत ही बेनिफिट मिलेगा और यह सरकारी अस्पताल से निःशुल्क प्राप्त हो जाएगा। आपको 1 रुपये देने की भी आवश्यकता नहीं है और सरकारी अस्पताल से जुड़ी हुई प्रत्येक निःशुल्क सुविधाओं को प्राप्त करने के लिए आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें, क्योंकि मैं सरकारी अस्पताल से दी जाने वाली प्रत्येक निःशुल्क सुविधा इस चैनल पर सबसे पहले अपलोड करता रहता हूँ। साथ ही इस वीडियो को शेयर भी करें। हाँ, इन सभी समस्याएं जैसे कि खांसी, पित्त रोग, जुकाम, सर्दी, इन सभी समस्याओं के लिए यह उपयोगी होता है, जो वहाँ के डॉक्टर आपको सचेत कर देंगे और बता देंगे कि इन बीमारियों पर वह इसे किस प्रकार लेना है, उसकी विधि आप इसमें इस वीडियो के माध्यम से ज़रूर देख लें। इसके लेने की विधि 2 प्रकार की होती है। सुबह की विधि अलग होती है और शाम की विधि अलग होती है। यदि आपको खांसी, पित्त रोग, अन्य कोई भी रोग है, इसे यदि आप शीतोपराधी चूर्ण का प्रयोग करते हैं तो सुबह खाना खाने के बाद इसे देसी घी में, जो घर का घी हो, उसे शीतोपराधी चूर्ण 1 चम्मच लेकर और 1 चम्मच घी लेकर उसमें अच्छी तरह से मिलाकर उसे चाट कर खाएं। चाट कर खाने के बाद आपको 1 घंटे तक कुछ और नहीं लेना है और इसी प्रकार आपको रात में करना है। रात में खाना खाने के बाद उसे शहद में, इसमें अब घी नहीं आएगा, रात में आएगा शहद। शहद में जो देसी शहद हो, बाहर से लिया हुआ नहीं, अच्छी घर का ही शहद हो, उसमें मिलाकर 1 चम्मच शीतोपराधी चूर्ण और 1 चम्मच शहद, उसी प्रकार आपको चाट कर खाना है। इससे आपको पुरानी से पुरानी खांसी और किसी भी प्रकार का जुकाम, पेट से संबंधित समस्याएं और छाती में होने वाली जलन, सभी आपको पहले ही दिन से आपको इसका उपयोग देखने को मिलेगा और आप इसी प्रकार की निःशुल्क सुविधाओं को जुड़ लेने के लिए आप मेरे इस चैनल का सब्सक्राइब करें। यदि आप इसे प्राइवेट मेडिकल स्टोर से भी प्राप्त करना चाहते हैं तो आप इसे प्राइवेट मेडिकल स्टोर से भी प्राप्त कर सकते हैं, पर वहाँ आपको यह 30 या 40 रुपये का प्राप्त होगा। पर आप इसे सरकारी आयुर्वेदिक विभाग से प्राप्त करते हैं तो यह आपको निःशुल्क प्राप्त हो जाएगा। इसी प्रकार की सरकारी अस्पताल से जुड़ी हुई प्रत्येक निःशुल्क सुविधा से को जुड़े रहने के लिए आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे लेने से पहले एक बार इसकी उत्पादन तिथि और अंतिम तिथि एक बार अवश्य जरूर कर लें। जो इस पे लिखी हुई है, इसकी उत्पादित तिथि है 1/2022 और अंतिम तिथि है 12/2023 और इस पर साफ लिखा हुआ है यूपी गवर्नमेंट सप्लाई नॉट फॉर सेल। यह आयुर्वेदिक विभाग में जो उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा निःशुल्क दिया जाता है आपको, इसका बहुत ही उपयोग है। आप इसका यूज़ एक बार अवश्य करके देखें और इसी प्रकार की वीडियो के लिए आप मुझे सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक अवश्य करें, साथ ही शेयर भी करें। धन्यवाद। जय हिंद।